आज मैं बहुत एक्साइटेड हूँ एक ऐसे प्रोडक्ट को इंट्रोड्यूस करने के लिए जो ओवरलैंडिंग की दुनिया में कंफर्ट और कन्वीनियंस को थ्रोली रिडिफाइन करता है। हमारा इंडिगोहो मैक्स ट्रिल 270 ओनिंग। जब हम ओवरलैंडिंग की बात करते हैं तो सिर्फ ट्रैवल की बात नहीं है। ये होता है फ्रीडम, एक्सप्लोरेशन एंड लिविंग इनटू द मोमेंट। तो ये ओनिंग फुल 270 डिग्री तक ओपन होकर आपके व्हीकल के अराउंड रैप हो जाता है और सेकेंड्स में एक शेडेड स्पेस क्रिएट कर देता है। तो चाहे हम डेजर्ट की हीट में लेक साइड पे रिलैक्स कर रहे हो या माउंटेन के बीच में हो, ये आपका इंस्टेंट शेल्टर बन जाता है। ये एक फ्री स्टैंडिंग ओनिंग है और बेटर सपोर्ट के लिए इसमें प्रोवाइड किया गया है टेलीस्कोपिक लेग्स। This customized fabric is rainproof and UV protected. The stitches are secured with the waterproof tape. And importantly, this fabric blocks the sunlight 99%. ये सिर्फ एक प्रोडक्ट नहीं है, ये आपका आउटडोर लिविंग स्पेस है।